क्लीपर के रिलेटेड है। इसमें ज़्यादातर कस्टमर को नॉइज़ प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, तो उसको हम घर पर ही कैसे सॉल्व करेंगे उसके बारे में हमने वीडियो बनाई है। जैसा कि कस्टमर घर पे मशीन को स्टार्ट करता है तो उसको इस टाइप से कुछ आवाज़ सुनने को मिलता है। अगर इस टाइप से आपको आवाज़ आए तो इसको घर पर ही कैसे सॉल्व करेंगे, उसके लिए आपको सिर्फ एक स्क्रू ड्राइव लेना है और आपको राइट साइड पे ऐसा एक बटन टाइप देखने को मिलेगा। देख सकते हो आप, स्क्रू टाइप का बटन होगा। मशीन को स्टार्ट करना है और इस स्क्रू टाइप के बटन को थोड़ा सा लूज़ करना है। जैसे ही आप लूज़ करोगे तो आवाज़ बंद होने लगेगी। जहाँ आवाज़ प्रॉपर बंद हो जाए वहाँ पर आपको स्टॉप हो जाना है। ज़्यादा लूज़ नहीं करना है वरना मशीन प्रॉपर वर्क नहीं करेगा। सिर्फ आपने इसको लूज़ किया, देख सकते हो आप, आवाज़ बंद हो गई है। ये बटन है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ आपको इसको लूज़ करना है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। फिर आप चाहे तो 1-2 ड्रॉप ऑयलिंग कर सकते हैं। ऑयलिंग करने से और प्रॉपर कटिंग होगी। इस टाइप से आप नॉइस बंद कर सकते हैं। जैसे कि